आज दिन बेला आमर पेट्रोलिंग पार्टी जो पेट्रोलिंग करुले एसआई रोजनीश बैंक माने टीम से गोटे खबर पाइले जे गोटे पिकअप रे किछि कफ सिरप जोटा कि आमर बैन अच्छी से कफ सिरप कटापल्ली पुट को जाऊँगी अकॉर्डिंगली से आईएस इनफॉरमेशन कले आम एसपी साहब इनफॉरमेशन कले एसपी साहब गोटे टीम सांगे सांगे इमिडिएटली ओवर फोन करके पठेले बाकी आम चेंज कलु से जो पिकअप टाक से पिकअप एक्चुअली कटापाली जस्ट केनाल पारी है अनलोड कर देकरी पुलिस जो जगह पर पहुँचला से पड़ेगा और से जगार 7-8 जन थिले ता भर आम 2 जन को एप्रिहेंड कलु 2टा स्कूटी भी आम से जगार पाइचु आ गोटे मोबाइल रिकवरी करूँ एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट आ विटनेस नहीं सर्च कलापर जना पड़ा जे ता भितर जो 6टा पैकेट से छाड़ी जाते से टोटाल 2700 2700 बॉटल कफ सिरप अच्छी जेहेतु पाखे किसी से कफ सिरप माने नवार कागज पत्र किसी नथिला से बाबद टाउन थाना केस होती केस नंबर हूँ 719 से 2 जन आमर गिरफ होती बर्तमान सूर्यजल नाग आउ सिक्यूरीटी चौधरी जो मानक स्पॉट रू आम एप्रिहेंड करदेलु विरोध आईनगत कार्यानुष्ठान नि जो मैंने आब्सकॉन्ड कर स्पॉट रू बहुत शीघ्र आम भी अरेस्ट कर बर्तमान यात्रा आसी जाऊँगी बरगढ़ आउ अल्प दिन पर पुलिस भूमिका कौन रही रिगार्डिंग कफ सिरप यहाँ तो आम एसपी साहब सख्त निर्देश अच्छी आम भी विजिलेंट अच्छे जो जगार भी माने ये सब जिन हम इलिगाल कफ सिरप कौटी आने बिक्री बटा करेंगे आम पाक खबर आस तुरंत विरुद्ध एक्शन नब सेठी